फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हो आप सब? आइए बात ठीक है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ रोटी की मज़ेदार रेसिपी। तो चलिए बनाना से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये देखिए सर्कल में मैंने एक रोटी ले ली है। अब इसे मैं ये देखिए ये हाफ कट हो गया है। अब हम इसके 1 2 3 4 4 से हाफ पे लगाएंगे हम सॉस। तो फ्रेंड्स, अब इसमें सॉस लगा दिया। अब हम यहाँ पर डालेंगे सब्जी। आप सब्जी नहीं डालना चाहते तो आलू की जो तो मेरे पास मेरी फेवरेट सब्जी लेडी फिंगर है, तो मैं उसे लगा लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, आप इसमें लेडी फिंगर लगा ली। अब हम डालेंगे चीज़। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने सॉस और यहाँ भिंडी की सब्जी और यहाँ पर चीज़ डाल दिया। अब यहाँ पर मैं एक और सब्जी डाल भिंडी वाली सॉस लगा के इसे ऐसे रोल कर लेते हैं। ये देखिए फर्स्ट हम इसे 1 देन यहाँ पर धीरे-धीरे करेंगे 2 है और ये लास्ट 3। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितना टेस्टी है। अब इसे गैस में